एंड्रिंग ज़्यू नैनो नाम है इस प्लांट का। और अगर आपने लगाया होगा, लगाने की कोशिश की होगी, तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि थोड़ा मुश्किल प्लांट है, कब क्या बिगड़ जाता है पता नहीं चलता है। शुरू शुरू में मेरे साथ भी ऐसा होता था, पर अब ये प्लांट मेरे यहाँ बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है। और जो चीज़ें मैंने लर्न की वो ये है, एक तो पॉट जब तक पूरी तरह सूख न जाए पानी दोबारा मत डालिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इसको फुल डे लाइट वाले एरिया में रखना है, यानी कि डार्क कम लाइट वाली बैल्कनी में बिल्कुल भी मत रखिए, क्योंकि वहाँ पर इसके रॉट होने की संभावना होती है।